दोस्तों, इलेक्ट्रॉनिक धमाका में आपका फिर से स्वागत है। आप लोग देख सकते हैं मिक्सर का जार आया हुआ है। जो पत्ती है पूरी तरह से डायरेक्ट घूम रही है। ये डायरेक्ट पत्ती घूम रही है, इसका शाफ्ट नहीं घूम रहा है, पर पत्ती डायरेक्ट घूम रहा है। तो सबसे पहले दोस्तों इसको खोल के चेक करेंगे इसमें क्या प्रॉब्लम है क्या नहीं है। तो दोस्तों गिलास की सहायता से ऊपर से इसका ये नट है, इसको अच्छी तरह से हम खोल लेंगे। खोल के दोस्तों इसकी पत्ती बाहर निकाल लेंगे और पत्ती बाहर निकालने के बाद से इसको चेक करेंगे इसमें क्या फॉल्ट आया हुआ। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं इसका जो घाट था, घाट खत्म हो गया है। इसकी घाट खत्म हो गई है, जिस पे फंसता है पत्ती जाकर ये पूरा इसका घाट गोल हो गया है। तो सबसे पहले इसका शाफ्ट निकाल लेंगे बाहर। शाफ्ट बाहर निकाल के उसके बाद से इसमें नया शाफ्ट डालेंगे दोस्तों। आराम से टोपन की सहायता से इसको ठोक के इसका शाफ्ट निकाल लेंगे। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं इसका शाफ्ट ये पूरी तरह से कट गया है। देख रहे हैं आप लोग पत्ती घूम नहीं रही है, इसमें डायरेक्ट शाफ्ट गोल गोल घूम रहा है। तो सबसे पहले दोस्तों इसकी पीछे पंखी खोल लेंगे हम। खोल के इसको बाहर निकाल लेंगे और बाहर निकालने के बाद से इसमें नया दोस्तों शाफ्ट डाल लेंगे और नया पत्ती इसमें डाल देंगे दोस्तों, और नया पंखी डालेंगे, सॉरी इसमें नया पंखी डाल देंगे। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं ये मेरा पंखी पीछे खुल गया है। उसके बाद से इसी साइज के मेरे पास शाफ्ट है, दूसरा शाफ्ट ले लेंगे जो इस साइज का रहेगा दोस्तों, और इसी साइज का शाफ्ट इसमें फिर से नया हम डाल देंगे। तो आप लोग देख सकते हैं इस साइज का शाफ्ट मिल गया है। इस साइज का शाफ्ट लेकर और इसको अच्छी तरह से हम कस लेंगे दोस्तों। इस साइज का शाफ्ट मिल गया है तो अच्छी तरह से सबसे पहले मैं पंखी को कस लूँगा। कसने के बाद से दोस्तों हल्का से इस पे ऑयल या ग्रीस डालेंगे और ग्रीस डाल के इसको अच्छी तरह से दोस्तों मैं फिर से लगा लूँगा। आप लोग देख सकते हैं आ जा रहा है। इसमें दोस्तों वाशर डाल दूंगा, फाइबर वाशर 1-2 डाल दूंगा। फाइबर वाशर डाल के और इसको अच्छी तरह से कस लूँगा। फाइबर वाशर डालने के बाद से इसकी पत्ती फिर से लगा के और चक नट जो है इसका ऊपर वाला उसका सहायता से इसको फुल टाइट कर दूंगा। आप लोग देख सकते हैं ये टाइट हो गया और आप लोग देख सकते हैं ये नचाने पंखी और पत्ती नाचने लगा। अब इससे मसाला या चटनी पीसना है तो आराम से पीस जाएगा। और इसमें दोस्तों शाफ्ट ख़त्म हो गया था, इसका जो घाट होता है पत्ती घुमाने वाला ये घाट खत्म हो गया था। तो दोस्तों कभी भी ऐसा फॉल्ट आता है तो इसी प्रकार से आप लोग इसका समाधान करें। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, शेयर करें। धन्यवाद।